नमस्ते। ठंडा आ चुका है और आपके बीच हम लेके आ गए हैं हैवेल्स की क्लेडो पीटीसी फैन हीटर 1 ईयर्स की वारंटी के साथ 2000 वाट की आईएसआई अप्रूव प्रोडक्ट। जो आप सामने देख पा रहे हैं ये हो गया क्लेडो पीटीसी हीटर। ये बहुत ही लुक वाइज बहुत ही बढ़िया और साथ ही साथ ये ऑसलेटिंग मोड है। इसमें ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर ऑसलेटिंग फैसिलिटी है, टिप ओवर स्विच है, पीटीसी सिरामिक हीटिंग एलिमेंट है इसमें। ये देखिए सामने में एक इंडिकेटर है और इसको बोला जा रहा है डू नॉट कवर, आप इसको कवर मत करिएगा। एक थर्मोस्टेट दिया गया है जो मिनिमम से लेके आप मैक्सिमम में सेटिंग कर सकते हैं। आपको जहाँ पर सेट करना है उसको सेट करिए। बहुत ही सॉफ्ट स्विच बनाया गया और साथ में ये देखिए चार ऑफ स्विच में एक चार फंक्शन दिया गया, एक ऑफ एक फैन। जब आपको चाहिए इसको आप फैन मोड में चलाइए। देखिए हमें ऑन कर चुके हैं, सिर्फ फैन मोड में आप चला सकते हैं। दूसरा लो मोड में रखिए, 1300 वाट में लो मोड में ऑपरेट करेगा, हाई में 2000 वाट में ऑपरेटिंग होगा। तो और साथ ही साथ इसमें बैक साइड में एक स्विच दिया गया है, ये देखिए आप पीछे में। इससे ऑसलेटिंग आपका ऑसलेटिंग काम करेगा। ये देखिए ऑसलेटिंग मोड में चला गया, अभी ऑसलेटिंग हो रहा है, तो ये ऑसलेटिंग भी है। और इसको कहीं से हैंग करके ले जाना है तो आप आराम से इसे पीछे हुक दिया गया है जहाँ से आप हैंग कर सकते हैं। ये देखिए आप यहाँ से पकड़ के इसको कहीं से ले जा सकते हैं। और क्लीनेबल फिल्टर यहाँ एक बैक साइड में एक दिया गया है जिससे आप फिल्टर को क्लीन कर सकते हैं। आराम से खोल लीजिए, एक फ़िल्टर लगा गया और डस्ट उठने से आप डस्ट को आराम से क्लीन करके फिर से आप पुश कर दीजिए, इसमें पुश हो जाएगा। ये वार्निंग दिया गया है जी आप इसको कवर मत करिए और किसी बेड का वगैरह का पास नहीं रखना है इसको। साथ साथ इसमें एक मैनुअल दिया जा रहा है, जो आप देखिए मैनुअल का वारंटी कार्ड है। इसकी मैनुअल्स की है, प्रोडक्ट्स की ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन दिया गया है, आप मैनुअल देख लीजिए। और इसको आप पॉज करके देख भी सकते हैं और हम इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पूरा दे देंगे, जिससे आपको आसान होगा मार्केट से परचेस करने के लिए। इसकी टेक्निकली डिटेल्स ये देखिए, इसकी आइटम नेम हो गया पीटीसी फैन हीटर, आइटम कोड हो गया ये, और मॉडल हो गया क्लाडो गोल्ड, क्वान्टिटी 1 है। इसके साथ आपको क्या मिलेगा, एक मेन यूनिट, एक इंडक्शन मैनुअल, ये रेटेड पावर 2000, इसकी ऑपरेटिंग वोल्टेज 230 1 फेज एसी। इसकी मैन्युफैक्चरिंग हो गया सितंबर 2019। इसकी एमआरपी 5845 रुपीज़, मैन्युफैक्चरिंग बाय हैवेल्स इंडिया लिमिटेड। तो आप सब ये प्रोडक्ट ले सकते हैं इस ठंडे के मौसम के लिए। रूम हीटर के लिए बेस्ट ब्रांड आपको मिल जाएगा। मॉडल बहुत ही अच्छा है, लुक वाइज भी बहुत ही अच्छा है, इसको आप ले सकते हैं। तो आप सब इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और साथ ही साथ कुछ मेरा सजेशन आप लोग का रहता है, मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, उसको देख के हम आगे वीडियो में सुधार करेंगे। और साथ ही साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब शेयर लाइक ज़रूर करिए। धन्यवाद आप सभी को।